नमस्कार दोस्तों। आज इस प्रोग्राम में हम आपको काली खांसी का इलाज बताने जा रहे हैं। ओपी कफ का ट्रीटमेंट कैसे करना है, होम्योपैथिक दवाइयाँ बताने जा रहा हूँ, लेकिन इसमें आपको एक बायोकेमिक दवा भी बता रहा हूँ, बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6। तो BC6 भी लेनी है, 5-5 गोली दिन में 3 बार, या 3-3 गोली, बच्चों को 3-3 गोली दिन में 3 बार और बड़ों को 5-5 गोली दिन में 3 बार। और इसकी 4-4 गोली दिन में 4 बार भी ली जा सकती है, और बच्चों को 2-2 गोली दिन में 4 बार भी दी जा सकती है, लेकिन इसको शॉर्ट करने की नियत से 5 और 3 बताई जा रही है कि 3 ही बार लेना पड़ेगा। अब हम इसका इलाज बता रहे हैं, होम्योपैथिक दवाइयाँ आपको बता रहे हैं। इन दवाओं को लेंगे तो निश्चित रूप से काली खांसी आपकी जड़ से ठीक हो जाएगी। इसमें हम आपको सबसे पहली दवा बता रहे हैं पर्टुसिन। ये एक नोजोड़ है और काली खांसी के उपचार के प्रारंभ में देना चाहिए। कुछ रोगियों को केवल एक खुराक ही ठीक कर देगी या रोग की मियाद को कम कर देगी। तो जब भी आप काली खांसी का ट्रीटमेंट शुरू करें तो सबसे पहले एक खुराक पर्टुसिन 30 ले लीजिए और दूसरे दिन से दूसरी दवा शुरू कीजिए। एक खुराक पर्टुसिन की ले लेनी चाहिए 30 पोटेंसी में, या 200 पोटेंसी में ले लीजिए। 200 पोटेंसी में भी ले सकते हैं और 30 में भी ले सकते हैं। तो जो अवेलेबल हो एक खुराक ले लीजिए और दिन भर इसको अपना काम करने दीजिए। अब आपको दूसरी दवा बता रहा हूँ, ये काली खांसी की मुख्य दवा है। इसे 30 पोटेंसी में दें और प्रति 4 दिन बाद दोबारा दें, यानी हर चौथे दिन पर एक खुराक देनी है ड्रोसेरा की। और ये दवा जो है काली खांसी की मुख्य दवा है। खांसी के कारण गला बैठ जाता है एवं सांस लेने पर आवाज़ होती है। नाक, गला व श्वास नली से रक्त भी आ सकता है। तो ये ड्रोसेरा दवा का लक्षण है। और ड्रोसेरा दवा बहुत अच्छी काली खांसी की, और 4 दिन में एक डोज देनी है इसकी। 5 ml लाएँ, नाम लिखवा करके रखें सुरक्षित प्लास्टिक या कांच की शीशी में, और चौथे दिन दें। अब अगली दवा आपको बता रहा हूँ बेलाडोना। काली खांसी की प्रारंभिक अवस्था में जब खांसी खुश्क होती है और प्रति आधे घंटे के लगभग में 2 या 3 दौरे पड़ते हैं, जिसमें चेहरा लाल व तना हुआ हो जाता है, बाद में नाक से खून भी आ सकता है, तो बेलाडोना दवा उस समय देनी चाहिए। इसके बाद है काली कार्ब। तो जब ड्रोसेरा से काम न बने, आप 1-2 खुराक दे चुके और ड्रोसेरा से कोई रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है, तो इस दवा को ट्राई करना चाहिए। जब ड्रोसेरा असफल रहे तो काली खांसी में ये दवा बहुत काम करती है, काली कार्ब। इसका मुख्य लक्षण ऊपरी पलक व भौहों के बीच सूजन होना है। ऊपरी पलक और भौं के बीच में सूजन रहती है, इस चीज़ को जब ध्यान से देख लीजिए तो काली कार्ब से ठीक हो गए। इसके बाद है फास्फोरस। यह उन रोगियों के बाद की अवस्था में दी जाती है जिनमें रोग बहुत बिगड़ चुका हो, कफ काफ़ी सख्त जंग जैसे रंग का या लाल रंग का होता है, थूक झागदार, गला बैठा हुआ, सांस रुकती हुई एवं गले में खुजली होती है, तो फास्फोरस दवा का लक्षण है ये। इसके बाद है इपिकाक। यह तब जी जाती है जब रोगी खांसते खांसते उल्टी कर देता है। जब खांसते खांसते उल्टी कर देता है तो इपिकाक दवा बहुत तेज काम करती है। उस समय इपिकाक को जल्दी जल्दी देना चाहिए। खांसी इतनी तेज होती है कि बच्चे का चेहरा नीला पड़ जाता है, वह काफ़ी ज़्यादा मात्रा में गाढ़ी श्लेष्मा निकलती है, तो इन लक्षणों में इपिकाक दवा को देना है। इसके बाद है मेफाइटिस। ऐंठन युक्त काली खांसी के साथ कठोर कफ व खांसी। कफ काफ़ी रात को या लेटने पर ज़्यादा, दम घुटता है, श्वास निकालना मुश्किल हो जाता है, कभी कभी कंपन भी होता है, कफ बहुत कम निकलता है या बिल्कुल नहीं निकलता। इस दवा को देने से सीने के ऊपरी हिस्से में कफ खड़कने लगता है और हालत बिगड़ती जाती है, पर वास्तव में दवा कफ निकाल कर मियाद कम करने का प्रयत्न करती है। कभी कभी खांसी का दौरा इतना ज़बरदस्त होता है कि लगता है कि जीवन का अंत हो जाएगा, तो इस दवा को यूज़ करना चाहिए। इसके बाद है कोरेलियम रूब्रम। तो खांसी की बहुत ज़बरदस्त दवा, यहाँ तक कि बच्चा सांस रुक जाता है
चेहरा नीला या काला पड़ जाता है, वह सांस के लिए बुरी तरह हाँफता है, जिसके बाद उल्टी हो सकती है। श्वास नलियाँ बर्फीली, ठंडी व कफ बंदूक की गोली की तरह जोर से निकलता है। सांस लेने पर हवा ठंडी लगती है। खांसी से पहले कफ निकल पड़ना इसका मुख्य लक्षण है। कोलेलियम रूब्रम। इसके बाद है कुप्रम मैट। कष्टमय श्वास अथवा रुक रुक कर श्वास आने के साथ खांसी, चेहरे पर नीलापन व उल्टी, अंगुलियों के नाखून बदरंग व आंखें ऊपर टंगी हुई। बच्चा खांसते खांसते अपने होश खो बैठता है और तंग होकर लेट जाता है। ठंडी हवा में सांस लेने व ठंडे पानी से बेहतर खांसी का जबरदस्त दौरा, जिसमें ठंडे पानी से आराम मिलता है। रोगी को कंपन हो सकता है, जिसमें वह कसकर अंगूठा या मुट्ठी दबाता है। तो ये कुप्रम मैट का लक्षण है। इसके बाद अगली दवा है एलियम सीपा। बच्चों की काली खांसी, जिसमें उल्टी, पेट खराब, पेट फूला हुआ एवं बदबूदार गैस निकलती है, तो एलियम सीपा दवा भी दी जाती है, अच्छी दवा है। इसके बाद है कॉकस। कॉकस में कॉकस सी है, काली खांसी जो सुबह को ज़्यादा व जिसका अंत साफ रस्सीदार श्लेष्मा की उल्टी में होता है, जो कई बार मुंह में लटक कर भी रह जाती है। काली बाई में भी रस्सी वाला लक्षण होता है, पर उसमें कफ या श्लेष्मा पीले रंग की होती है, जबकि इसमें साफ रंग की होती है। तो जैसे काली बाइक भी दी जाती है जब रस्सी ऐसा कफ निकले, मगर काली बाइक का कफ पीला होता है और कॉकस सी का कफ साफ रहता है। अगली दवा है सेनेगा। शाम के समय काली खांसी, जिसमें पारदर्शक अंडे की सफेदी जैसी श्लेष्मा निकलती है। रोगी को सीने पर दबा देने वाला बोझ लगता है। सीने पर दबा देने वाला बोझ लगता है, तो सेनेगा दवा दी जाती है। अगली दवा है नेट्रम्यूर। जब काली खांसी में आंसू बहने लगते हैं, ये भी एक लक्षण है, खांसते खांसते आंसू बहने लगते हैं, तो नेट्रम्यूर दवा पकड़ लेनी चाहिए कि यहाँ पर ये नेट्रम्यूर से ठीक होगा। अगली दवा है नेप्थालीन। दम घोंटने वाली काली खांसी, सांस लेना असंभव, यहाँ तक कि कभी कभी पसीना आ जाता है। दौरे कभी कभी पड़ते हैं पर लंबे होते हैं। सीने में दबाव मुख्य लक्षण है। औरतों में दूसरे को देखकर खांसी आना, तो नेप्थालीन दवा देना। इसके बाद है टेरेंटुअल सी। काली खांसी की आश्चर्यजनक दवा, जिसमें काली खांसी रोगी को तोड़ देती है, तो इस दवा को देना चाहिए। तो दोस्तों, काली खांसी की यही दवाएं हैं। तो जो भी काली खांसी का पेशेंट है आपकी जानकारी में, आप उसको इस दवा से जड़ से ठीक कर सकते हैं। और मैंने लक्षण बता दिया है, और मेरी शुभकामनाएं हैं कि आप लोगों की जिस किसी को भी काली खांसी की शिकायत हो उसका ठीक हो जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक